નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું આજે આપણે ધોરણ સાતના ના હિન્દી વિષયના દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષા બે હજાર ચોવીસના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયોનો અભ્યાસ કરીશું આપણી ચેનલ ઉપર ધોરણ ત્રણથી આઠના દરેક વિષયના મોસ્ટ એમ્પી પ્રશ્નપત્ર અને બ્લુ પ્રિન્ટ આધારેના અસાઇનમેન્ટ પણ મૂકવામાં આવેલા છે તો આ અસાઇનમેન્ટ અને પેપરને પીડીએફ મેળવવાની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં આપેલ છે અને આપણા વોટ્સઅપ ગ્રુપમાં પણ તમે જરૂરથી જોડાઈ જજો જેથી તમને આ દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષાના બધા જ વિડિયો અને પીડીએફ ની લિંક WhatsApp પર મળતી રહે તો ચાલો આપણે શરૂ કરીએ ધોરણ 7 ના હિન્દી વિષયના મોસ્ટ આઈએમપી પ્રશ્નપત્રના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે તારીખ 16/4/2024 ના રોજ લેવાવાની છે કોલગુંમ છે 80 પ્રશ્ન 1 નિમન લખે 4 5 વાક્યમાં પ્રશ્નો કે ઉત્તર લખીએ જેમ ના ગુણ 12 નંબર 1 बेटी सहारा बनने के लिए क्या क्या करेगी तो बेटी सहारा बनने के लिए पढ़ लिख कर आगे बढ़ेगी वह अपने पैरों पर खड़ी होगी इस तरह सहारा बनने के पहले बेटी अपने को सहारा देने लायक बनाएगी नंबर बी चौथी स्त्री का बेटा सचमुच हीरा था क्यों चौथी स्त्री का बेटा बहुत ही सीधा साधा और सरल स्वभाव का था सिर पर पानी से भरा घड़ा उठा ले आ रही माँ को उसने अनदेखा नहीं किया वह माँ के पास गया और घड़े को उसके सिर से उतर कर अपने सिर पर रख लिया घड़ा लेकर वह घर की तरफ चल पड़ा इस तरह अपनी माँ के प्रति सच्चा सेवा भाव दिखाकर उसने खुद को सच्चा हीरा साबित कर दिया नंबर त्र शिवाजी बालक को सेना में क्यों भर्ती करना चाहते थे तो बालक अपनी चाल ढाल और बातें से वीर पुत्र और सत्यवादी लगता था वह बहुत निडर था उसमें वीरता फूट फूट कर भरी थी वह अपनी माता का भक्त था शिवाजी को विश्वास हो गया कि मातृभूमि की सेवा में यह बालक कोई कसर नहीं रहेगा बालक के ऐसे ही गुणों से प्रभावित होकर शिवाजी उसे अपनी सेना में भर्ती करना चाहते थे नंबर चार अपने देश की व्यवस्था को हम कैसे सुधार सकते हैं अपने देश की व्यवस्था को सुधारना है तो हमें स्वयं उसकी जिम्मेदारी लेनी चाहिए अपनी जिम्मेदारी हमें दूसरों पर नहीं डालनी चाहिए अपने यहाँ की अव्यवस्था से हम भागे नहीं बल्कि उसे दूरस्त करने में सरकार को सहयोग दे इस तरह अपने सकारात्मक योगदान से ही हम अपने देश की व्यवस्था को सुधार सकते हैं है प्रश्न बे नीचे दिए गए विशेषणों में से सही विशेषण चुनकर उत्तर लिखिए जमन गुण पाँच नंबर एक मिर्च का स्वाद तीखा होता है गुणवाचक नंबर बी प्रयाग तीन नदियों का संगम स्थान है निश्चित संख्यावाचक नंबर तीन वरदराज चतुर बालक था गुणवाचक नंबर चार वे लड़के खेल रहे हैं सार्वनामिक नंबर पाँच राधा ने दो लीटर तेल मंगवाया है प्रामाणिक परिमाण वाचक જા આપણે મિત્ર કો લીખે જેમના ગુણ દસ જે પત્ર અહીં તમને લખી અને બતાવેલો છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો ત્યાર પછી જોઈએ પ્રશ્ન ચાર निम्नलिखित वाक्यों में से काल का नाम पहचान कर लिखिए जमुना गुण पाँच नंबर एक हरी रहीम से बात कर रहा था भूतकाल नंबर बे मैं किताबें खरीदूंगी भविष्य काल नंबर तीन बच्चे खेल रहे हैं वर्तमान काल नंबर चार हम पहले सूरत में रहते थे भूतकाल नंबर पाँच मैं बाजार जाता हूँ वर्तमान काल प्रश्न नंबर पांच निम्नलिखित कहावतों का अर्थ देखकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए गुण नंबर छोटा मुंह बड़ी बात तो हैसियत से अधिक बात करना सामर्थ्य से अधिक बोलना वाक्य बनसे जब अनुराग ने अपने दोस्तों के सामने पिता से बहस की तो उसकी मां ने उससे कहा तुम छोटा मुंह बड़ी बात कर रहे हो नंबर बे दोनों हाथों में लड्डू तो दोहरा लाभ लेना वाक्यवन से जन्मदिन पर पिताजी ने मुँह मुझे कंप्यूटर दिया और मम्मी ने नया फोन आज तो मेरे दोनों हाथों में लड्डू है नंबर तीन जिसकी लाठी उसकी भैंस जो शक्तिशाली होता है उसी की चलती है वक्योंन से जैसा मोदी जी चाहेंगे देश भी उसी दिशा में जाएंगे क्योंकि जिसकी लाठी उसकी भैंस नंबर चार खोदा पहाड़ निकली चुहिया और दोनों अधिक परिश्रम किंतु लाभ कम वक्योंन से महीने से रोने महीने से सोने के लालच में सारे घर को खोद डाला लेकिन मिला मात्र चांदी का एक सिक्का यही होता है खोदा पहाड़ निकली चूहिया नंबर पाँच एक म्यान में दो तलवार नहीं समा सकती तो एक ही स्थान पर दो विचारधाराएं नहीं रह सकती वाक्य बन से एक आदमी का दो औरतों से विवाह करना एक म्यान में दो तलवार रखने के समान है। তারপরে જોઈએ প্রশ্ন 6. নিম্নলিখ্যත શબ્દો કા શબ્દ શબ્દકોશકો ક્રમ મેં લખье જмнаગુણ 4. તો જોઈએ પેલો આવશે અંબર, કષ્ટ, ગર્વ, મિસાલ અને શાન. তারপরে જોઈએ પ્રશ્ન 7. વચન પરિવર્તન કરકે uska વાક્ય મેં പ്രયોગ કીજે જмнаગુણ 5. નંબર 1. ખીલોના तो खिलौने राम ने मेरे खिलौने तोड़ दी नंबर बे बच्चे बच्चा बच्चा खेल रहा है नंबर त्र केले केला माँ ने बच्चों के लिए केले का शेक बनाया नंबर चार नदी नदिया नदिया हमारे देश की प्राकृतिक धरोहर है नंबर पाँच फूल तो फूल फूल की सुगंध बहुत मनमोहक होती है

તો આ રીતના વાર્તા એ તમને આપેલી છે ધોરણ ત્રણથી આઠની દ્વિતીય સત્ર પરીક્ષા બે હજાર ચોવીસ માટે ખાસ ઉપયોગી મોસ્ટ હેપી બ્લુ પ્રિન્ટ મુજબ બધા જ વિષયના રેડી ટુ પ્રિન્ટ પ્રશ્નપત્રના સોલ્યુશન સાથેની પીડીએફની કિંમત વીસ રૂપિયા ગયા વર્ષના પ્રશ્નપત્રના સોલ્યુશનની પીડીએફની કિંમત વીસ રૂપિયા વોટ્સએપ પર પીડીએફ મેળવવા માટે સંપર્ક કરો સિત્તેર છેતાલીસ બાવીસ બાવીસ ચોપન બધા જ વિષયના અસાઇનમેન્ટ રેડી ટુ પ્રિન્ટ સોલ્યુશન સાથેની પીડીએફની કિંમત પાંત્રીસ રૂપિયા प्रश्न दस निम्नलिखित शब्दों को उचित क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य निर्माण कीजिए जमुना नंबर एक कोयल बाग बोलती में है कोयल बाग में बोलती है नंबर बे अपना गृह कार्य धारा पूर्ण ने किया धारा ने अपना गृह कार्य पूर्ण किया नंबर त्रन लगन से मैं पढ़ूंगा पूरी मैं पूरी लगन से पढ़ूंगा नंबर चार खुशबू मिट्टी से रही है आ मिट्टी से खुशबू आ रही है नंबर पाँच मकान पेड़ गिर कारण बाढ़ के बाढ़ के कारण मकान गिर पड़े नंबर राजधानी है गांधीनगर गुजरात की गांधीनगर गुजरात की राजधानी है प्रश्न अग्यार किसी एक विषय पर निबंध लिखिए जमना गुण दस मेरे देश अं निबंध आपेलो आ रीतनाबंध लख અને તમે તમારી નોટબુકમાં પણ તમે લખી શકો છો ત્યાર પછી બીજોને બનશે મેરા પ્રિય ખેલ તેને પણ તમે તમારી નોટબુકની અંદર સારા અક્ષરે તમે લખી શકો છો વાંચન માટે તો આ રીતના તમારે પેરેગ્રાફ પાડીને નિબંધ લખવાનો રહેશે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું ધોરણ સાતના બીજા વિષયના તૃતીય સત્રાંત પરીક્ષાના પેપરના સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને પણ આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે